वेलकम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं शाइस्ता बातें। आज हम आपको प्रेगनेंसी के दौरान होने वाले नज़ले और खांसी के लिए एक कुदरती और आसान इलाज बताएंगे। आज की वीडियो बहुत खास है, शुरू से आखिर तक पूरी देखिएगा। टोटका बनाने के लिए आपको खुश्क अदरक, काली मिर्च, पान और तुलसी चाहिए होगी। इन जड़ी बूटियों को मिलाकर एक चाय तैयार की जा सकती है, जो आपके मुदाफाती निजाम को बढ़ाने और आपको बीमारी से बचने में मदद दे सकती है। तो चाय बनाने की तरकीब कुछ यूँ है। पानी लें और उसमें खुश्क अदरक, काली मिर्च, पान और तुलसी डालें। इन तमाम चीजों को तकरीबन 10 मिनट के लिए पानी में उबालें, फिर छानकर पी लें। अगर चाय बहुत कड़वी है तो आप इसे मीठा करने के लिए इसमें थोड़ा सा गुड़ मिला सकती हैं। आप इस चाय को दिन में कम से कम 2 बार तो पिएं, ताकि आपको मुकम्मल फायदा हासिल हो सके। खुश्क अदरक सोजिश को कम करने का बेहतरीन जरिया है और ये एक ऐसी चीज है जिसे प्रेग्नेंट खवातीन को अपनी रोजाना की खुराक में शामिल करना चाहिए। आप रोजाना खुश्क अदरक को चबाकर खा सकती हैं या ताज़ा अदरक का रस निकाल के पी लें। काली मिर्च में एंटीऑक्सीडेंट्स की मिकदार बहुत ज्यादा होती है और ये जिस्म से सोजिश को कम करने में मदद करती है। तुलसी और पान इन्फेक्शन के खिलाफ तहफ़्फ़ुज़ फराहम करते हैं। ये प्रेगनेंसी के दौरान मुदाफाती निजाम को बढ़ाने और आपको नज़ले और खांसी से महफूज रखने के लिए फायदेमंद है। तो ये था आपके लिए आज का टोटका। व्यूअर्स, वीडियो देखने का शुक्रिया। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। हम आपके लिए इसी तरह की अच्छी वीडियो बनाते रहते हैं। तो वीडियो को अभी लाइक करें, शेयर करें और जल्दी से शाइस्ता बातें यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। बेल आइकन पे क्लिक करें ताकि आपको आने वाली हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। शुक्रिया।